નમસ્કાર વિદ્યાર્થી મિત્રો વેબ ડિજિટલ એજ્યુકેશનમાં આપનું સ્વાગત છે આજે આપણે ધોરણ નવ વિશે હિન્દી સોલ્યુશન વિશે ચર્ચા કરીશું જો ચેનલમાં નવા હોય તો ચેનલ સબસ્ક્રાઈબ કરજો જેથી આવી તમામ માહિતી મળતી રહે પ્રશ્ન એક નિમ્મલિખિત પ્રશ્નો કે એક એક વાક્યનું ઉત્તર દીજી પેલું શેખરને બહાર ઘોડી મીને જાના ક્યો છોડ દયા तो जवाब शेखर ने बाहर घूमने का जोड़ दिया क्योंकि पहनने के लिए देशी कपड़े उसके पास पर्याप्त नहीं थे शेखर के मस्तिष्क में कैसी पहुंचती थी शेखर के मस्तिष्क में एक नाटक का लेखक होने की पुकार पहुंचती थी त्रीजो शेखर ने आग कैसे लगाई शेखर ने घर के दीयों के मिट्टी का तेल लेकर उससे आग जलाई चौथो शेखर गला खोलकर क्यों गाने लगा शेखर गला खोल कर गाने लगा गांधी जी का बोलबाला अंग्रेजी बालक ने जवान में क्या कहा अंग्रेजी तो बालक ने शेखर को चुप देखकर अपना नाम बताया और पूछा क्या तुम स्कूल में पढ़ते हो वीडियो ने आगे बदारता पहला अपने एप्लीकेशन माहिती ले ली પ્લે સ્ટોરમાં જઈને વેલ્થ ડિજિટલ એજ્યુકેશન તમે ડાઉનલોડ કરી શકો છો પેપરો જોવા મળશે આ પે સ્કૂલતા દરેક ધોરણ જોવા મળશે અને તમે તમારા ધોરણ પર ક્લિક કરવાથી વિષય જોવા મળશે કોઈ પણ વિષય પર ક્લિક કરવાથી એના પાઠ જોવા મળશે અને પાઠ પર ક્લિક કરવાથી પાઠની સમજૂતી અને સોલ્યુશન ઉત્તર બહાર ગયે તેખર ને ક્યાં ક્યા ઘર કે સદસ્ય બહાર ગયે તબરડ ને ઘર કે સભી કમરો મેદેશી કપડે લે કરી જગા મેં એકઠે કહે કે ઢેર પર મિટી કા તેલ ડાલા ઓગ લગાડી દી बीजू शेखर के नाटक का विषय क्या था शेखर के मन में एक स्वाधीन लोकतंत्र भारत की छवि बसी थी, जिसमें बुनाई और गांधी जी की प्रवृत्ति और असहयोग आंदोलन का समावेश था शेखर का यह स्वप्न ही उसके नाटक के हलचल में भी समाविष्ट था त्रीजू अंग्रेजी बालक ने प्रश्न का उत्तर शेखर ने क्यों दिया अंग्रेजी बालक के स्वर में अहंकार था वह अपने अंग्रेजी ज्ञान का परिचय देना चाहता था शेखर को उसका प्रश्न बुरा और अपमानजनक भी लगा इसलिए उनसे अंग्रेजी बालक के प्रश्न का उत्तर नहीं दिया चौथो पिता ने कृष्ण हो स्वर में शेखर से क्या कहा शेखर ने अंग्रेजी बालक के किसी भी प्रश्न का उत्तर नहीं दिया इसलिए पिता ने नहीं चाहते थे कि बालक को, शेखर को अंग्रेजी से अनिख् समझे इसलिए उन्होंने क्रुद्ध स्वर में शेखर से कहा उत्तर क्यों नहीं दिया क्या तुम्हारा मुंह टूट गया था पांचवा शेखर ने उत्तर देने से कैसे बच गया शेखर ने अंग्रेजी बालक के प्रश्नों के उत्तर में एकदम चुप रहा था पिता इस बारे में शेखर को उसके चुप रहने का कारण जानना बताते थे थी। किंतु तभी ट्रेन आ गई और शेखर उत्तर देने से बच गया छठो घर आकर पिता ने माँ से क्या कहा क्यों बाकीपुर स्टेशन पर शेखर ने बालक के अंग्रेजी प्रश्नों के उत्तर न देकर चुप्पी से साध ली थी इससे पिता को क्रोध के साथ ख हुआ था घर आकर उन्होंने शेखर की माँ से कहा हमारे लड़के बुद्ध है किसी के सामने उनका मुंह ही नहीं खोलता प्रश्न त्रिस्तर उत्तर लिखे शेखर के मन में विदेशी मात्र के प्रति घृणा क्यों हो गई थी महात्मा गांधी ने देश में असहयोग आंदोलन शुरू किया था चारों तरफ स्वदेशी ही हवा बहने लगी थी शेखर ने मन पर इसका गहरा प्रभाव पड़ा वह गांधी जी के प्रति अपार श्रद्धा रखता था गांधी जी स्वदेशी वस्तुओं के उपयोग का आग्रह करते थे विदेशी वस्तु की पराधीनता के प्रतीक बन गई थी इसलिए शेखर के मन में विदेशी मात्र के प्रति घृणा हो गई थी बीजो शेखर के घर में अंग्रेजी भाषा के प्रति गहरा प्रभाव था ऐसा हम कैसे कह सकते हैं वीडियो ने पोस्ट करीने वाची सको था तीज शेखर का चरित्र चित्रण कीजिए शेखर ने नाटक लिखना कब आरंभ किया प्रश्न चार विलोप शब्द लिखिए पहलो सहयोग जवाब આવશે બી અસહયોગ બીજો વિદેશી જવાબ આવશે બી સ્વદેશી ત્રીજો બહાર તો જવાબ આવશે સી ভেতর ચોથું દશમન તો જવાબ આવશે એ દોસ્ત પાંચમો અંગુશ તો જવાબ આવશે બી નિર્કંશક પ્રશ્ન 5 સમાનાર્થી શબ્દ લીખીયે પેલું અનુમતિ જવાબ આવશે સી લગાતાર ચોથું આઝાદ તો જવાબ આવશે એ સ્વતંત્ર પ્રશ્ન છ મહાવરેખા અર્થ શેખર વાક્ય પ્રયોગ कीजिए पहले मुंह काला होना तो जवाब આવશે बी बदनाम होना थैंक यू